रानी का, देवी रानी का जिक्र हुआ, गौ माता का जिक्र हुआ, दान का जिक्र हुआ और इतिहास से भी आपके बीच में बातें हुई। अब शाम का समय है, कहते हैं गुरु गोरखनाथ शालकोट में जब पहुंचे थे, अकाल पड़ा हुआ था, सब बगीचे सूखे हुए थे, सब तालाब सूखे हुए थे। जाकर ये बगीचे में धूना ला दिया। अगले रोज सुबह एक संतरी बाजा हे महाराज, आश्चर्य हुआ, क्या होया? सारा बाग हरिया हो गया, सारे तालाब फिर भर के निकला रे। क्यों मजाक करता? क्या तो था नहीं, एक महात्मा हरिया था बाग में, काल धूना लाया था, जन लकड़िया वो बगीचा हरिया भरिया पाया। वहां राजा रानी गए, दंडवत प्रणाम किया, हे महाराज सूखी प्रकृति को हटके जीवन आपने किया है, ये ईश्वर कर सकता है या उसके समतुल्य कर सकता है, और किसी से होगा नहीं। जोड़ी फलाक मांगते हैं, इतने बड़े राज का कोई उत्तराधिकारी नहीं है, आप एक पुत्र का आशीर्वाद दें, ये मनसा लेकर हम आए। गुरु गोरखनाथ ने आशीर्वाद दिया, पुत्र होगा, इतना खूबसूरत होगा, 12 साल भोरे में रखना पड़ेगा, ना तो इतना सुंदर होगा स्वर्ग की अप्सरा भी उठा ले जाएंगे, उसने छोड़ देंगे नहीं। तब पूर्णमल का जन्म हुआ और शिशु काल के बाद भोरे में डाला गया, 12 साल भोरे में रहा, 12 साल के बाद लेकड़िया और 360 सगाई, ऐसा लेख कहता उसकी आयु हुई थी 360 सगाई। उसके पिता ने कहा भाई छांट ले जिस गल ब्याह कराना हो। बोला पिताजी मैं मतले शादी का नाम, पिताजी मैं जती रहूंगा हो। किसी ने कह दिया बिना ब्याह को रहा है नहीं है, निवला बहुत रह गई, तज गए मेरे संसार की सुख त्रिया का छाया में। ये बात भी करेंगे, तू एक काम कर, भोरे से तू निकलिया, तेरी माँ के दर्शन करके आना, एक तेरी धर्म की माँ है, एक जन्म की माँ है। लड़के ने सोचा कहीं मर्यादा में फर्क ना रहे, ओ पहले अपनी मौसी के दर्शन करने चला गया और बांदी ने कहा खड़ा होया घनी देर का, तेरा पूर्ण राजकुमार अभी पुचकार ले जाकर। जब बांदी का ये बोल सुनिया, वह चाली है दर्शन करने, नूना दे आई है भीतर तो चाली, शाम भर का चाली, क्योंकि पहली बार पुत्र के दर्शन करने आई थी। मैं बेटे की सुने भाजी आई, 10-15 डंगे धरे के बेटे की सुन भाजी आई, 10-15 डंग धरे गए। बेटे की सुन भाजी आई, 10-15 डंग धरे। पूरन मल तेरे तरस करण की समय ले से मारे गए। बेटे की सुन भाजी आई, 10-15 डंग धरे। पूरन मल तेरे तरस करण की समय ले से बेटे की सुन भाजी आई, 10-15 डंग धरे। बेटे की सुन भाजी आई, 10-15 डंग धरे। पहले तो रानी के दिल पे ख्याल नहीं था गंदा, टोटी ऊपर देखा पूरण मासी कैसा चंदा। पकड़ कालजा बोचन लगी, लग गया इसक का फंदा। पूर्ण मल का रूप सवाया, रानी का रंग मंदा। पूर्ण मल का रूप सवाया, रानी का रंग मंदा। जैसे किसे शिकारी ने दिया मार दुगाड़ा भर गए। जैसे किसे शिकारी ने दिया
बड़ा पूरन बल के दस करण की संभाले सब बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर पूरन बल के दस करण की संभाले सब बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर ये जी पूर्ण मलका पूर्ण मलका रूप देख के प्रेम गात में जाग अकल मंद जन सुख ते काटे मूर्ख डूबन भाग कितने जन्म में सुनी राम ने भाग मेरे न्यू जाग चोट पति से ना मिलती हम सुसर बहू से लाग चोट पति से ना मिलती हमें दूसर बहू से लाग तो बूढ़ा पति में सेवासन ब्याता न्यू के मर्यादा घेरे पति में सेवासन ब्याता न्यू के मर्यादा घेरे पूर्ण बल के दस करण संभाले सब बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर पूर्ण बल के दस करण की संभाले सब बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर सोचेंगे प्यार करेंगे नहीं सोचेंगे तुम्हें प्यार करेंगे नहीं छुपाया तुमको मिलोगे हगे तुम कहीं ना कहीं सोचेंगे तुम्हें प्यार करेंगे नहीं ये दिल बेकरार करेंगे नहीं पूर्ण मलका रूप देख पूर्ण मलका रूप देख चोट काल जैसे घी कौन पकड़ के खींचन लगा जान भंग में फैगी बेमता की गलती से मेरा कसर भाग में रहेगी जोड़ी जोग में जोग मिले तन भूल के बेटा कहेगी छोरी जोग मिले तन भूल के बेटा कहेगी अरे बेटे आड़ा हरफ राम मत मुंह तक कढ़ाइए प्यारे ओ बेटे आड़ा हरफ राम मत कढ़ाइए पूर्ण बल के दस करण की संभाले सब बेटे की सुन बचिया 15 डंगर पूर्ण बल के दस करण की संभाले सब बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर बेटे की सुन बचिया 10-15 डंगर होए करते पूरी आस बने मेरी ननंद का भाई
तेरे कजा मर्द मिले मेरी हो जा सफल कमाई। बेमाता की गलती से मेरे आज समझ में आई। मात पिता के आगे मेरी कुछ न बार बसाई। मात पिता के आगे मेरी कुछ न पार बसाई। श्री लक्ष्मी चंद में बेटा कहेगी तन भूल बेसरे गए। लक्ष्मी चंद में बेटा कहेगी तन भूल बेसरे। पूरन बल के दर्श कर संभाले सब। मिट्टे की सुन बचिया 10-15 डगर। पूरन बल के दर्श करने की संभाले सब। मिट्टे की सुन बचिया 10-15 डगर। मिट्टे की सुन बचिया 10-15 डगर। हाँ तुम दिल की धड़कन में रहते हो तुम दिल की धड़कन में रहते हो।